आज भिंडी बनेगी, सब में बटेगी। सबसे पहले इसे धो ले थोड़ा, हाथ में पकड़ा चाकू वाकू, काट काट के मैंने छोड़ा। इसके बाद मैंने प्याज से पकड़े, कर दिए नंगे देखो हंस रे। लंबा लंबा मैंने प्याज सा काटा, मिर्ची को भी थोड़ा डांटा। गरम तेल में डाला जीरा, जीरा बोला हाय। फिर डाली भिंडी, ऊपर से हल्दी, नमक भी डाला, थोड़ा हिलाया, प्याज गिर गया टुल। मेरी भिंडी ब्यूटीफुल कर गई चुल।